نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وقال سبحانه وتعالى ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه وقال قد كانت لكم أسوة في إبراهيم والذين آمنوا معه تمام قسم کی تعریفات ہر طرح کی بڑائی بزرگی حمد و ثنا اللہ جل و علا کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے ہم تمام لوگوں کو پیدا کیا ہماری رشد و ہدایت کے لیے اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا درود و سلامتی ہو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پر خصوصاً نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر دینی بھائیوں اور دوستوں یہ مہینہ اسلامی کیلنڈر کا 11واں مہینہ چل رہا ہے ذی قعدہ اس مہینے کو کہتے ہیں اس کے بعد والا جو مہینہ ہے وہ ذی الحجہ ہے ذی الحجہ میں دو عظیم عبادت جمع ہوتی ہے ایک حج کی عبادت اور دوسری قربانی کی عبادت اور ان دونوں عبادتوں کا بہت گہرا تعلق ابراہیم خلیل الرحمن علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے اب غور کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ حج کے ارکان میں مختلف چیزوں کا تعلق کسی نہ کسی پہلو سے کسی نہ کسی طریقے سے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے اسی طریقے سے قربانی کا بھی تعلق ہم سب جانتے ہیں کہ ابراہیم خلیل الرحمن علیہ الصلاۃ والسلام سے آخر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہیں کون کہ اسلام کی دو عظیم عبادتوں کا تعلق ان سے ہے آئیے آج کے خطبہ جمعہ میں اس مختصر سے وقت میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کے کچھ اہم واقعات اور ان سے حاصل ہونے والی کچھ عبرتیں نصیحتیں آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں سب سے پہلے یہ جانیں کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کون ہے اللہ رب العالمین نے سورہ نحل کی آیت نمبر 120-21-22 میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا انٹروڈکشن کرایا ہے ان کا تعارف کرایا ہے فرمایا کہ ان ابراہیم کان امتاً قانتاً للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین کہ ابراہیم ایک امت تھے قانتاً للہ حنیفا شرک سے کٹ چھٹ کر توحید کے راستے پر چلنے والے تھے اللہ رب العالمین کے انتہائی فرما بردار بندے تھے ولم یکن من المشرکین وہ شرک کرنے والے نہیں تھے شاکرا لانعمہ اپنے رب کی نعمتوں کی شکر گزاری کرنے والے تھے
इज्तबाहु वहदाहु इला सिरातिल मुस्तकीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें चुन लिया था, वो अल्लाह के चुने हुए बंदे थे। वहदाहु इला सिरातिल मुस्तकीम, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सीधे रास्ते की तरफ उनकी रहनुमाई की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए जो सबसे पहला लफ्ज इस्तेमाल किया कि वो एक उम्मत थे। उम्मत का क्या मतलब? उम्मत का एक मतलब होता है कम्युनिटी। क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक कम्युनिटी के बराबर थे, एक उम्मत के बराबर थे? जब तौहीद का नाम लेने वाला उस जमाने में कोई नहीं था, तो एक अकेले इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद का नाम लेने वाले थे, तौहीद के झंडे को बुलंद करने वाले थे। एक अकेले उस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अलावा कोई भी तौहीद परस्त नहीं था। तो गोया इब्राहिम एक अकेले पूरी उम्मत के बराबर थे। उम्मत का एक मतलब होता है लीडर, कायद, रहनुमा, पेशवा, मुक्तदा। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम लीडर भी हैं, अपने बाद आने वाले तमाम अहले तौहीद के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम लीडर हैं, कायद हैं, पेशवा और रहनुमा हैं। तौहीद की राह में, ईमान की राह में जब भी मुसीबतें आए, परेशानियां आए, ईमान की राह में, तौहीद की राह में जब भी कुर्बानी देने की जरूरत पेश आए, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम आइडियल के तौर पर नजर आते हैं। जब भी तौहीद की राह में रुकावटें आए, तौहीद की राह में जान देने की नौबत आ जाए, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आप देखिए कि वो आपको एक रहनुमा के तौर पर नजर आते हैं। दीनी भाइयों और दोस्तों, स्कूल कॉलेज में तालीम दो तरीके से होती है, एक थ्योरी और एक प्रैक्टिकल। इस्लाम की थ्योरी कुरान और हदीस है, इस्लाम का प्रैक्टिकल अगर किसी को देखना हो, ये देखना हो कि इस्लाम क्या है, इस्लाम किसको कहते हैं, तो वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखे। वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखे। किसी को ये समझना हो कि इस्लाम किसको कहते हैं, तो वो इब्राहिम खलीलुर रहमान को देखे। और यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में जहाँ जहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम लिया है, उसके साथ मुस्लिम का लफ्ज जरूर लाया है। मुस्लिम का लफ्ज जरूर लाया कि इब्राहिम एक मुस्लिम थे, पक्के सच्चे मुसलमान थे। ताकि मेरे बंदों, मैंने इस्लाम की थ्योरी तो तुम्हें दे दी, कुरान और हदीस, और इस्लाम का प्रैक्टिकल अगर किसी को देखना हो, तो वो मेरे खलील इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखो। उसके बाद फरमाया कानित लिल्लाह। कानित कहते हैं, जैसे हम और आप वितर में दुआ कनूत पढ़ते हैं, उसी से है कानित, कुनूत। कुनूत कहते हैं दवा मुत्ता। एक होता है इबादत करना, इताअत करना, लेकिन एक होता है हमेशगी के साथ, पाबंदी के साथ इबादत करना, कुनूत। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कानित थे, यानी उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह के लिए वक्फ कर दिया था। कानित कहते हैं कि जिंदगी के किसी भी मोड़ पर अल्लाह की इबादत से मुंह ना मोड़ना, कभी भी इबादत से ना थकना। कभी इबादत किए, मन किया तो इबादत किए, कभी ख्वाहिशात नफ्स के आगे झुक गए, छोड़ दिया इबादत, कभी थक गए, ऐसा नहीं है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरी पाबंदी के साथ पूरी जिंदगी बगैर थके हुए, बगैर मुंह मोड़े हुए अल्लाह की इबादत करने वाले थे, कानित थे, अल्लाह के इंतहाई मुती और फरमा बरदार बनते थे। वलम यकुन मिनल मुशरिकीन, उससे पहले फरमाए कि हनीफा, शिर्क से कट छट कर तौहीद के रास्ते पर चलने वाले थे। वलम यकुन मिनल मुशरिकीन, वो मुशरिक नहीं थे, वो मुशरिक नहीं थे। दीनी भाइयों और दोस्तों, अब आइए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को हम और आप कुरान मजीद के दो तीन आयतों से जानते हैं। मुख्तसर सा वक्त है, पूरी जिंदगी तो यहां बयान नहीं किया जा सकता। आप और हम सब जानते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश किस घराने में और किस समाज में होती है। जिस समाज में आपकी पैदाइश हुई, उस समाज के लोग बुत परस्त थे, तौहीद का नाम लेने वाला
कोई नहीं था, लोग अल्लाह को जानते तक नहीं थे, बल्कि आप जिस घर में पैदा हुए खुद आपके बाप आजर बुतों को तराशते थे, बुतों को बनाते थे, उसके आगे सर झुकाते थे, उसको पूजते थे, बुतों की पूजा पाठ करते थे, ऐसे घराने में आपकी पैदाइश हुई। एक अकेले इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कौम तीन तरह के शिर्क में मुब्तला थे, सूरज चांद की भी इबादत करते थे, बुतों की पूजा पाठ करते थे, अब बादशाह के आगे भी सब झुकाते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौम के लोगों को चांद और सितारे की हैसियत बता रहे हैं। फलम्मा जन्न अलैहि लैलु रा कौकबा, सूरह अनाम की आयत है। एक दिन आसमान पे उन्होंने एक सितारे को देखा। कौम के लोगों से कहा, तुम लोग कहते हो यह सितारा मेरा रब है, चलो थोड़ी देर के लिए मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ। बात को समझाने के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि चलो थोड़ी देर के लिए हम फर्ज कर लेते हैं यह सितारा मेरा रब है, मेरा रब हो सकता है, मान लेते हैं। गुरूब हो गया सितारा, गुरूब हो गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, ला उहिब्बुल आफिलीन, जो गुरूब हो जाए वो माबूद नहीं हो सकता, मैं गुरूब होने वालों से मोहब्बत नहीं करता हूँ। जो किसी और के कंट्रोल से चले, जिसका रिमोट किसी और के हाथ में हो, जो किसी और के मातहत हो, वो माबूद नहीं हो सकता। कौम के लोगों को थोड़ी देर बात समझ में आई, इब्राहिम सही कह रहा है, जहन में शिर्क बढ़ा हुआ थी, नजासत भरी हुई थी। अगले दिन फलम्मा रअ अल-क़मर बाज़िगन, चांद को देखा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कौम के लोगों के सामने कहा कि चलो कहते हो तो थोड़ी देर के लिए इस चांद को हम अपना रब मानते हैं। चांद के लिए गुरूब का वक्त होता है, अपने वक्त पर वो भी गुरूब हो गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो ये भी गुरूब हो गया है, जो रब होगा वो गुरूब नहीं होगा, वो गायब नहीं होगा। लइल्लम यहदिनी, ऐ मेरी कौम के लोग, अगर अल्लाह ने मुझे हिदायत न देती मैं तुम्हारी तरह गुमराह होता। अगले दिन सूरज को देखा, एकदम चमकता हुआ निकला। फलम्मा रअश्शम्स बाज़िगतन, क़ाला हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबर। आज भी लोग सूरज की पूजा करते हैं, सूरज की इबादत आज भी लोग करते हैं, जब सूरज निकलता हाथ जोड़ के खड़े हो जाते हैं। हमारे आस पास रहते हैं ऐसे लोग, लेकिन कभी तौफीक नहीं होती है कि हम उनको तौहीद की दावत दें। हम इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि हक बात भी बयान नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते, नहीं करते हैं। हमारे आस पास लोग रहते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक अकेले तौहीद परस्त थे, उन्होंने इन तमाम माबूदा ने बदला का इनकार किया, बल्कि बड़े मजलिस में इनकार किया। लेकिन हम और आप इतनी तादाद होने के बावजूद भी इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि लोग सूरज चांद सब की इबादत करते हैं, लेकिन कभी तौफीक नहीं होती है कि हम उनको तौहीद की दावत दें। कहा कि ये सबसे बड़ा है, इसको हम मान लेते हैं कि हमारा रब है। सूरज भी गुरूब हो गया, सूरज भी गुरूब हो गया। कहा कि इन्नी बरीउ मिम्मा तुशरिकून, ऐ मेरी कौम के लोगो, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन को, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ जिन चीज़ों को शरीक करते हैं उससे बड़ी है बरात का इजहार करते हैं, मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। इन्नी वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाती वल अर्ध, मैं अपना चेहरा उस ज़ात की तरफ फेरता हूँ जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। वमा अना मिनल मुशरिकीन, मैं मुशरिक नहीं हूँ। एक अकेला इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कौम के लोगों को धुतकारा, जवाब दिया। उसी तरीके से अब आइए सूरह अंबिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वला कद आतैना इब्राहिम रुश्दहु मिन क़ब्ल व कुन्ना बिही आलिमीन, कि हमने इब्राहिम को नबी बनाने से पहले रुश्द हिदायत दी थी। सही क्या है, गलत क्या है, उसके दरमियान फ़र्क करने की तमीज़ दी थी, टैलेंट दिया था, ज़हीन बनाया था। वला कद आतैना इब्राहिम रुश्दहु मिन क़ब्ल व कुन्ना बिही आलिमीन। इज़ क़ाला लिअबीही व क़ौमी मा हाज़िहि तमासील अल्लती अंतुम लहा आकिफून, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप और अपनी कौम के लोगों से कहा, मा हाज़िहि तमासील अल्लती अंतुम लहा आकिफून, ये बुत क्या है,
जिसके तुम मुजाविर बने बैठे रहते हो, चिमटते रहते हो उससे, ये है क्या? महादी तमाशुलती, ये बुत क्या है? क्यों तुम इसकी इबादत करते हो? क्यों तुम इससे चिमटते रहते हो, मुजाविर बने बैठे रहते हो? कौम के लोगों ने बड़ा सिंपल जवाब दिया, लकद कुंतुम अंतुम लकद कुंतुम वआबाकुम फी ज़लालिम मुबीन कालू वजदना आबाअना लहा आबिदीन। बड़ा सिंपल सा जवाब दिया कि हमने अपने बाप दादाओं को ऐसा ही करते हुए देखा है। हमारे बाप दादा इसकी इबादत किया करते थे, मुजाविर बने बैठते थे, इससे चिमटते थे, इसीलिए हम भी यही करते हैं। आज भी हक की राह में जो सबसे बड़ी रुकावट है, बाप दादा की अंधी तकलीद है। बल्कि हर जमाने में बादी परस्तों की यही दलील रही है कि हमारे बाप दादा गलत थे क्या? बरसों से वो इस तरह करते आ रहे, वो गलत थे क्या? वो गलत हो सकते हैं? हमेशा बादी परस्तों की यही दलील है। आप याद रखिए, बाप दादा का किसी काम को करना हक की दलील नहीं है। क्या वो लोग हक पर थे? क्या वो लोग हक पर थे जो बुतों की इबादत करते थे उनके बाप दादा? तो उन लोगों ने भी इसी तरह जवाब दिया, हम अपने बाप दादाओं को ऐसा ही करते हुए देखा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, देखिए हिम्मत, देखिए हिम्मत, देखिए एक अकेले है, ऐसा नहीं है कि पीछे हमारी एक जमात है, तुम आगे बढ़ो, कदम बढ़ाओ इब्राहिम, हम तुम्हारे साथ देख लेंगे जो होगा। ऐसा कुछ भी नहीं था, कोई मददगार नहीं था, कोई हेल्पर नहीं था, एक अकेला उस जात के भरोसे वो ये सब काम कर रहे थे। कहा लकद कुंतुम अंतुम वआबाउकुम फी ज़लालिम मुबीन। इब्राहिम ने बड़ी बड़ी बात कह दी, तुम्हारे बाप दादा जो थे, जो मर चुके हैं, गुजर चुके हैं, वो गुमराही में थे, सरीह गुमराही में थे, वो सरीह गुमराही में थे, और तुम लोग भी खुली हुई गुमराही में हो। हमारा आप ऐसा कह सकते हैं? हमारे साथ एक पूरी जमात हो, बातिल परस्तों की इस तरह हम जवाब दे सकते हैं? नहीं। तुम्हारे बाप दादा भी खुली गुमराही में थे, तुम भी खुली गुमराही में। उन लोगों ने कहा, इब्राहिम तुम क्या बकवास कर रहे हो, तुम क्या लेकर आए हो हमारे पास? कालू जितना भी हक हक बात लेकर आए हो, कोई सीरियस बात लेकर आए हो, या तुम यूं ही मजाक कर रहे हो हमारे साथ? कालू जितना भी हक की अमन तम लाबिन, तुम हमारे साथ खेल कर रहे हो, मजाक कर रहे हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तुम्हारे पास बहुत सीरियस बात लेकर आया हूँ। वो बात यह है कि बल रब्बुकुम रब्ब समावाती वल अर्ज फतरहुन्ना, तुम्हारा रब आसमान और जमीन का जो रब है वही है जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया। वह अना अला ज़ालिकुम मिन अश्शाहिदीन, और मैं इस बात की सबसे पहली गवाही देता हूँ। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक छोटी सी धमकी दे दी, वतल्लाहि लअकीदन्न असनामकुम बाद अन तवल्लू मुदबिरीन, किसी दिन मैं तुम्हारे इन बुतों की खैरियत जरूर पूछूंगा। क्या करूंगा, कैसे करूंगा ये नहीं कहा, बस खैरियत पूछूंगा। बाद अंत वल्लू मुदबिरीन, उसके बाद किसी एक दिन कौम का एक मेला था, जश्न था, जिसमें वो लोग खुशियां मनाते थे, जश्न मनाते थे। सारे लोग जा रहे थे मेले में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी कहा गया, क्या इब्राहिम तुम भी हमारे साथ चलो? इब्राहिम ने कहा कि नहीं, हम नहीं जाएंगे, हम बीमार हैं। उनका जो माबद था, टेम्पल था, बुतखाना, वो बिल्कुल खाली था, सब लोग मेले में चले गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहुत अच्छा मौका मिला, हाथ में कुल्हारी ली, उसके बुतखाने में पहुँचे। मालकुम ला तंतिकुन, तुम खाते क्यों नहीं हो, तुम पीते क्यों नहीं हो, तुम बात क्यों नहीं करते, तुम सुनते क्यों नहीं, इस तरह का उन्होंने सवाल किया, कोई जवाब नहीं मिला। कुल्हारी ली, कुल्हारी से पूरे बुत को तहस नहस कर दिया, रेजा रेजा कर दिया, तोड़फोड़ कर दिया। कुरान के अल्फाज हैं कि फजा अलहु जुजाजन इल्ला कबीरा, बुतों को जुजाज कर दिया। जुजाज के माना होता है किसी चीज़ को रेजा रेजा कर पीस कर पाउडर की शक्ल बना देना। मालूम हुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत ताकतवर थे, इतने सारे बुत को एक अकेले रेजा रेजा एकदम पाउडर कर दिया। जिस्मानी एतबार से भी बहुत ताकतवर थे, बड़े बुत को छोड़ दिया ताकि इसी के जरिए कौम के जाहिल लोगों को समझाया जाए। मेले से वो लोग वापस आए, सोचा जाए अपने बुतों का दीदार करें,
सब लोग गए, सबके होश उड़ गए। अपने बुतों की ये हालत देखकर सबके होश उड़ गए, गुस्से से आंख बिल्कुल लाल पीला हो गया। किसने किया ये सब? कालू समीना फतन यदकुरु मिन कौलो इब्राहिम, किसने किया इतनी बड़ी हरकत, इतना बड़ा जुल्म हमारे माबूदों के साथ किसने किया? कौम के कुछ लोगों ने कहा कि कालू समीना फतन यदकुरु मिन कौलो इब्राहिम, एक नौजवान जिसका नाम इब्राहिम है, वो ऐसा वैसा कह रहा था इन बुतों के बारे में। यहाँ पर मेरे नौजवान भाइयों और दोस्तों, आप गौर करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक लफ्ज़ को ख़ास तौर से हाईलाइट किया। हमने एक नौजवान को सुना ये कहता हुआ, मालूम हुआ कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम हमारी तरह आपकी तरह एक नौजवान थे। 20 से 25 साल उनकी उम्र रही होगी, 20 से 25 साल उनकी उम्र रही होगी। उन्होंने उसी उम्र में इतना बड़ा काम किया, एक अकेले तौहीद की दावत को फैलाया। ऐसा नहीं था कि कोई पीछे से उनकी मदद करने वाला था कि हे इब्राहिम तुम आगे बढ़ो, हम हैं तुम्हारे पीछे, तुम डरो नहीं। कोई मदद करने वाला नहीं था, बल्कि उनका अपना बाप दुश्मन था, पूरे कौम के लोग दुश्मन थे, जालिम बादशाह था वो भी दुश्मन था। एक अकेले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इतनी हिम्मत आई नौजवानी के उम्र में। हम अपनी नौजवानी को देखें कि हमारे नौजवान इस वक्त किस ट्रैक पर है, वो क्या कर रहे हैं, उन्हें क्या करना चाहिए, हम किसको फॉलो कर रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से क्या हमारा कोई ताल्लुक नहीं है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे उसवा और नमूना बनाया है। सिर्फ दो ऐसी शख्सियत है कि जिसकी ज़िंदगी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में हमारे उसवा नमूना बनाया। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में तुम्हारे लिए उसवा नमूना है। क़द कानत लकुम उसवतुन हसना, उसी तरीके से इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में तुम्हारे लिए उसवा नमूना है। हमारे नौजवान क्या कर रहे हैं? मालूम हुआ तौहीद की दावत को फैलाना, शिर्क को ख़त्म करना, बिदअत को ख़त्म करना, ये नौजवानों का काम है, ये नौजवानों का काम है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम नौजवान थे, उन्होंने पूरी दुनिया में एक तरीके से तौहीद को फैला दिया। आज हम तक ये तौहीद पहुँचा है, नौजवान थे। हमें सोचने की ज़रूरत है दीनी भाइयों और दोस्तों, हर साल कुर्बानी आती, हर साल ये महीना आता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को हम आप सुनते हैं, लेकिन फिर भी हमारी ज़िंदगी पर कोई असर नहीं होता। ऐसा लगता है हमारी कोई ज़िम्मेदारी है ही नहीं। कहा कि हमने एक नौजवान को सुना, नौजवान को फतन माने नौजवान होता है, कि वो इस तरह कह रहा था। इब्राहिम को बुलाया गया पूरे मजमे में, आए इब्राहिम तूने ऐसा किया, बल फालहु कबीरुहु, बल्कि उसके बड़े ने किया, अगर वो बोल सकते हैं तो तुम पूछ लो। ऐ इब्राहिम क्या तुमको नहीं पता बुद्ध नहीं बोलते? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जाहिल लोगों को जवाब दे, कैसे बदबख्त हो जो ना बोल सकते हैं, जो ना सुन सकते हैं, ना जो ना देख सकते हैं, ना जो तुम्हारे नफा नुकसान के मालिक नहीं, तुम उसकी इबादत कैसे करते हो, उसकी इबादत कैसे करते हो? उफ़िल्लकुमली मताबूदूना, अफसोस है तुम पर, तुम्हारे इन माबूदों पर जिसकी तुम इबादत करते हो। उफ़िल्लकुम, अफसोस है तुम पर। वो लोग लाजवाब थे, कोई जवाब नहीं मिला। जब सामने वाले को जवाब नहीं मिलता है तो दुनिया का यही दस्तूर है, हाथ का इस्तेमाल किया जाए, अपनी ताकत का इस्तेमाल किया जाए। वैसा ही किया गया, लोगों ने ताकत का इस्तेमाल किया, कोई जवाब जब नहीं बन पड़ा, कालू हर रिकू मंसूर अलाद, क्या देख रहे हो तुम लोग, इसको जला दो, इसको जान से मार दो, वंसूर वाला आ रही है तो तुम अपने माबूदों की मदद करो। अकल देखिए उन लोगों की क्या रहे हैं, वन शुरू वाला आलिया तक अपने माबूदों की मदद करो। अरे वो माबूद ही क्या जो तुम्हारी मदद की मोहताज हो, अपने माबूदों की मदद करो। हम और माबूद की मदद करेंगे, माबूद वो है जो पूरी दुनिया की मदद करे, तो वो माबूद ही क्या जो तुम्हारी मदद के मोहताज हो। बिल्कुल अकल से खाली लोग थे। इब्राहिम को जला दो और अपने माबूदों की मदद करो। बहुत बड़ा जालिम बादशाह था, दरबार में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ले जाया गया, बहस हुई, उसके बाद उसने
इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में जलाने का हुक्म साद ने फरमाया। इब्राहिम को आग में जलाने का एक वक्त मुतय्यन किया गया ताकि सब लोग अपने माबूदों के साथ जिन्होंने खिलवाड़ किया है, जिन्होंने बदतमीजी की है, उसका अंजाम देख लें। सब लोगों को हुक्म दिया गया, लकड़ियाँ जमा की गई, दूर दूर से लोग लकड़ियों को जमा कर रहे थे। बहुत बड़ा गड़ा खोदा गया, बहुत बड़ी इमारत थी एक, समझिए उसमें आग जलाई गई। सब लोगों में ऐलान कर दिया गया कि फला वक्त में फला टाइम में इब्राहिम को आग में डाला जाएगा। दुनिया ने ऐसा मंजर कभी देखा ही नहीं, लोग देखने के लिए बेताब थे कि आज हम देख लेंगे जिसने हमारे माबूदों के साथ इस तरह का काम किया। दूर से लोग पहुंच गए, आग जलाई गई, इतनी भड़कती हुई और तेज आग थी कि लोग दूरी से देख रहे थे, ऐसा लग रहा था कि उनकी आंख जल जाएगी, उनकी आंख जल जाएगी। सब आंख फाड़ फाड़ कर देख रहे थे कि आज देखेंगे। सब तमाशाई बने खड़े हुए थे। इब्राहिम का पूरी दुनिया दुश्मन, उनका बाप दुश्मन, बादशाह दुश्मन, कौम के सब लोग दुश्मन, कोई इब्राहिम की मदद करने वाला नहीं था। लेकिन कसम अल्लाह की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के चेहरे पर जरा बराबर भी डर और खौफ नहीं था। रब का यही फैसला है तो बिल्कुल खुशी खुशी मैं तैयार हूं। ये आग में जलना क्या है, इससे भी बड़ा कोई मामला होगा तो उसको भी कबूल करने के लिए तैयार हूं। मैं दुनिया के लिए तौहीद को फैलाने नहीं आया था, मैं रब के लिए काम कर रहा हूं। ये सब खुशी खुशी गवाड़ा है, ये सब खुशी खुशी गवाड़ा है। आप सोचिए, कभी भी दुनिया ने ऐसा मंजर उससे पहले देखा था, उसके बाद भी देखा है? जमीन थर्रा गई, आसमान समझिए कांपने लगी। सब लोग तमाशाई बने खड़े हुए थे। इब्राहिम को आग में डाला गया, इधर इब्राहिम को आग में डाला गया, इधर रब्बुल आलमीन की रहमत जोश में आई। का कुल्ला या नारु कुनी बर्दो व सलाम अला इब्राहिम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, ए आग तू इब्राहिम पे ठंडक और सलामती वाला बन जा, सलामती वाला बन जा। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता अल्लाह रब्बुल आलमीन हवा के फरिश्तों को हुक्म देता कि आज मेरे फरिश्तों हवा चलाओ, वो हवा आग को बुझा देती, इब्राहिम बच जाते। अल्लाह चाहता तो बारिश बरसा देता, बारिश बरसती, आग बुझ जाती। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा कि मेरा रब, मेरा बंदा मेरे लिए इतनी बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार, तो मैं डायरेक्ट अपने बंदे की मदद करूंगा, मैं किसी का सहारा नहीं लूंगा, मैं फरिश्तों का भी सहारा नहीं लूंगा, मैं हवा का पानी का भी सहारा नहीं लूंगा। डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान पर से अपने बंदे की मदद कर रहा है। ए आग तो इब्राहिम पर बिल्कुल ठंडक हो, सलामती वाला बन जा, सलामती वाला बन जा। इब्राहिम का एक रोंगटा भी न जला पाई। सब लोग घबरा गए, अरे ये क्या है, सब लोग डर से भाग गए मैदान छोड़कर। जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे, अल्लाह की मदद हर दौर में आती है। अगर हम भी इसी तरीके से तौहीद परस्त बन जाए, तौहीद की दावत को दुनिया के कोने कोने तक फैलाने का हम ठान ले, अपने मुआशरे में, अपने समाज के लोगों को, अपने घर में तौहीद की दावत को आम करें, तो अल्लाह की मदद आएगी, इसी तरीके से आएगी। लेकिन हम और आपने सुन्नत इब्राहिमी को भुला दिया है। सिर्फ कुर्बानी कर लेना इब्राहिम की सुन्नत को जिंदा करना नहीं है मेरे भाई, यह जिंदा करना नहीं है। कद कानत लकुम उस वतन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें बताया है, फरमाया वमन यरगब अन मिल्लति इल्ला मन सफिया नफ्सह। इब्राहिम की मिल्लत से, इब्राहिम के दीन से वही शख्स मुंह मोड़ सकता है जो बहुत बड़ा बेवकूफ हो। आज हम और आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत से मुंह मोड़े हुए हैं, उनके दीन से मुंह मोड़े हुए हैं, उनकी जिंदगी का हमारे ऊपर कोई असर नहीं है। साल में एक बार हम और आप कुर्बानी कर लेते हैं तो हम ये समझते हैं कि हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत का हक अदा कर दिया, हमारी कुर्बानी हो गई, हमारी इबादत कबूल हो गई। ऐसा नहीं है मेरे भाइयों और दोस्तों। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को शामिल कीजिए अपनी ज़िंदगी में, उनकी तरह बनने की कोशिश कीजिए, उनकी तरह शिर्क को अपने मुआशरे से ख़त्म करने की कोशिश कीजिए, तौहीद परस्त बनिए, तौहीद की दावत को आम कीजिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाकई बहुत बड़ी हस्ती थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें अपना खलील बनाया। खलील एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और दूसरे इब्राहिम, और किसी को अल्लाह ने अपना खलील नहीं बनाया। खलील माने दोस्त होता है,
और दोस्त भी वो कैसा दोस्त, बहुत गहरी दोस्त है। दोस्त भी वो कैसा दोस्त है, सिद्दीक माने भी दोस्त होता है, लेकिन जो खलील है वो दोस्ती का बिल्कुल आला दर्जा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो ही हस्ती को अपना खलील बनाया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो ही हस्ती की ज़िंदगी को हमारे लिए उसवा और नमूना बनाया है कुरान मजीद में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को। तो ज़रूरत इस बात की है दीन भाई और दोस्तों, जिस तरीके से हम और आप ये कोशिश करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर आप अमल करें, नबी वसल्लम की सुन्नत को ज़िंदा करें, नबी वसल्लम के तर्ज ज़िंदगी के मुताबिक अपनी तर्ज ज़िंदगी बनाएँ, ठीक उसी तरीके से इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी सुन्नत को अपनी ज़िंदगी में लाजिम पकड़े, उनकी ज़िंदगी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो जो कुछ किया है हम वही करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएँ। आमीन। अल्लाह ताला जवाब करीम मलिक मरूर रहीम।